तकिया के नीचे रखें। ये दो चीजें धन पैसों से भर जाएगी। घर की तिजोरी। बेटा, उसे जानने से पहले आज मैं जानना चाहती हूँ मेरे भक्त मुझे कौन कौन सच्चे दिल से मानते हैं। तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में मेरे भक्त अपने अपने नाम लिखकर जाना। नंबर 1, अगर आप चाहते हैं कि आपको कभी धन की कमी ना हो तो इसके लिए आपको तकिए के नीचे इलायची रखनी चाहिए। इससे आपको धन धान्य मिलेगा। नंबर 2, अगर आपके घर में पैसों की तंगी है